हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो मैं पीसी बिल्ड करने वाला हूँ। तो ये ANT स्पोर्ट का ये कैबिनेट है, उसे हम खोलेंगे। अनबॉक्सिंग की वीडियो हमारे चैनल पर आ चुकी है, देख सकते हो। तो मैं अमेज़न से परचेस कर चुका हूँ। तो आपको ख़रीदना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा सब प्रोडक्ट की, तो आप जाके उसे परचेस कर सकते हो। तो ये देखो, ये हमारा कैबिनेट आ चुका है और इसे हम सब जगह से यहाँ से फर्स्ट यहाँ से खोलेंगे। तो आपको ज़रूरत पड़ेगी इस वाले स्क्रू ड्राइवर की, जो स्टार होता है। तो यहाँ पर मैं इससे खोलूँगा। निकल चुका है, इसे हम साइड नीचे रखते हैं। और याद है यहाँ पर लगी हुई है ग्लास, तो इसे भी हम खोलेंगे अच्छी तरीके से, क्योंकि ग्लास ना गिरे। तो ये भी हमारी ग्लास ओपन हो चुकी है। यहाँ पर मैं इसे बैक साइड में रख देता हूँ। तो इस बोर्ड को भी हम बैक साइड में ही रख देते हैं। तो ये देखो, पूरा कैबिनेट हल्का हो रखा है। तो यहाँ पर आपको मिलती है स्क्रू ड्राइवर की स्क्रू आपको मिलती है। तो आपको मैं फर्स्ट यहाँ पर ये पावर सप्लाई लगाने वाला हूँ। ये देखो, ऐसा लगाना आपको, ऐसा। तो यहाँ पर मैं ऐसा इसके नीचे रख देता हूँ और आपको स्क्रू की मदद से इसे फिट कर देंगे। तब तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड कमेंट जरूर करते रहना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। पावर सप्लाई को अप्लाई कर लिया है। तो यहाँ पर तो इसमें हम SSD भी ऑलरेडी हमने लगा ली है। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, तो ये जो हार्ड डिस्क नीचे होते हैं, इसे हम खोलने वाले हैं। नीचे से स्क्रू निकाल लेंगे। स्क्रू को निकाल लेंगे और इस स्क्रू को भी निकाल कर साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हमें उसकी हमारी तरफ ओढ़ना है आपको। और ये निकल चुका है। अब हम कैबिनेट को साइड में रखते हैं और आपको आपकी जो ये हमारी 2 TB की हार्ड डिस्क है, उसमें मैं लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर ऊपर की साइड में भी लगा सकते हो और नीचे की साइड में भी एक ऑप्शन आपको दिया हुआ है। तो यहाँ पर एक ऐसे लगाने वाला हूँ और एक ऐसे रख के मैं फिट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो। तो इसमें इसके नीचे हम ये हार्ड डिस्क के नीचे हम एक कागज रख देंगे, क्योंकि शॉर्ट ना हो। ये देखो, इसी तरह आपको फिट करना है। इस वाले हार्ड डिस्क को भी यहाँ पर
तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दोनों में HSD आपको लगा दिया है। तो ये देख, इसे हम साइड में रखते हैं। ये हमारा गीगाबाइट का मदरबोर्ड, इसमें हमने 2 रैम लगा हुआ है। तो अब हम कैबिनेट को यहाँ से कर लाएंगे और इसमें हम इधर AC लगाने वाले। इसको हम अच्छे तरीके से लगाएंगे और इसमें जो स्क्रू हम फिट करने वाले हैं, ये जो ग्राफिक्स कार्ड है इसे भी हम लगाने वाले हैं। तो फर्स्ट आपको ये खोलना होगा। तो यहाँ पर मैं खोल चुका हूँ। यहाँ पर साइड में इसमें हम फिट करने वाले ग्राफिक्स कार्ड फिट कर लिया है। तो ये हार्ड डिस्क वो लगाने वाला हूँ। में इसी सीधे से यहाँ पर एक लॉक आपको अंदर मिलेगा, उसे प्रेस करना है और पीछे धकेलना है। तो ये देखो आसान है। और नीचे से आपको ये स्क्रू पहले निकाले थे वो डालना है। तो फाइनली हमारा ये पीसी रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छा है। और आपको कैसा लगा वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।
तो हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड कमेंट ज़रूर करते रहना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको हर रोज मिलती रहेगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.